2 टीस्पून सूजी ले लें, उसको अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लें। जब उसमें से खुशबू आना शुरू हो जाए तो उसके अंदर देसी घी या बटर ऐड कर दें। अगर आपके पास गुड़ है तो इसी पॉइंट पे आप साथ ही गुड़ ऐड करके उसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। उसके बाद आपने इसमें मिल्क डालना है, मिल्क की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है। उसके बाद इसको थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ देना है। जब वो पक के खीर वाली कंसिस्टेंसी में आ जाएगा, इट मीन्स यहाँ पे आपकी सूजी की खीर रेडी हो गई है। ये सूजी की खीर आप 7 मंथ्स के बाद बेबी को दे सकते हैं। अगर आप 1 ईयर के बाद दे रहे हैं तो आप एज अ स्नैक भी दे सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे गुड़ नहीं था तो मैंने हनी ऐड किया था। बिल्कुल गरम गरम सूजी की खीर में आपने हनी ऐड नहीं करना। जब थोड़ा सा टेम्परेचर नॉर्मल हो जाए तो आपने उसके अंदर हनी ऐड कर देना है। फ्लू, कफ और फीवर में ये रेसिपी बहुत अच्छी है। आप